प्राण वायु का जो प्रमुख और पहला कार्य होता है वो होता है श्वास लेना। आपको पता होगा कि वात दोष जो है उसके 5 भाग होते हैं, प्राण, उदान, समान, व्यान, अपान। और हमारे शरीर को धारण करने का जो कार्य करता है वो वात दोष ही करता है, और जो क्रियामान शरीर को चलाता है वो भी वात दोष करता है। जो भोजन से प्राप्त होने वाली पौष्टिकता हमारे शरीर को, अंगों को अलग अलग मिलती है, वो भी प्राणवायु ही करती है, मतलब वात दोष ही करता है। लेकिन आज सबसे पहला जो है एक भाग है वात दोष का, प्राणवायु। प्राणवायु का कार्य होता है श्वास लेना। और यदि किसी को प्राणवायु की कमी हो जाए, किसी के शरीर के अंदर अन्य वायु बढ़ जाए, या अन्य दोष वात पित्त और कफ वो पित्त और कफ बढ़ जाए, या फिर प्राणवायु घट के जो वायु के 4 और प्रकार हैं वो बढ़ जाएं, तो कौन सी समस्याएं होंगी। तो ऐसा होने पर श्वास लेने की प्रक्रिया में तो अवरुद्ध होता ही है, साथ में आपके सिर में दर्द होगा, छाती में दर्द होगा, कानों से आवाज़ होगी, बोल पाने में आप अच्छी तरह से सक्षम ना हो पाएंगे, या थोड़ा तुतलाने लगेंगे, या हकलाहट होने लगेगी, या आपको अपनी जीभ बार बार सूखी सूखी महसूस होगी, या ज़्यादा भारी महसूस होगी। यदि ऐसा कुछ आपके साथ होता है तो निश्चित रूप से जो है आपके शरीर को जितनी ऑक्सीजन चाहिए वो आपको नहीं मिल पा रही है। आप उसको प्राप्त करने की चेष्टा करेंगे। उसको या तो आप कोई औषधियाँ लें जो अन्य वात कारक, अन्य जो वात बढ़ी हो उनको कम करे, या अन्य जो दोष बिगड़े हैं उनको कम करे, ऐसी औषधियाँ लें। और या फिर जो है आप उस जगह को छोड़ करके अन्य जगह पर जाने का फैसला करें, यदि वहाँ पर वास्तव में ही ऑक्सीजन की कमी आपको महसूस होती है तो। ऐसी जानकारी आपके साथ आगे भी जो है साझा करते रहेंगे। आप बने रहिए, चैनल पर जुड़े रहिए। नमस्कार, वंदे मातरम, जय सिया राम, जय गौ माता।